लिखा है कि तुम हो एक अगोचर सबके प्राण पति। आप तो भगवान सभी के प्राणों के पति हो, इसलिए जिन पतियों को हम घर पर छोड़ करके आए हैं वो है मिट्टी के पति। उनकी गारंटी नहीं है कि जीवन भर साथ देंगे, जीवन के अधूरे सफर में भी साथ छोड़ जाते हैं। और आप हो भगवान असली के पति, इसलिए आपने मुरली बजाई, कुंडी बजाई, हमने दरवाजा खोल दिया, हम आपके पास आ गए। कन्हैया कहने लगी, हे भगवान इनसे कौन जीत सकता है, क्योंकि ये भी शास्त्रों की सूक्तियां हैं, ये भी वेद मंत्र हैं, ऋचाएं हैं। गोपी कोई साधारण नहीं है। भगवान आज बड़े आनंद से महाराज रचाते हैं। दो दो गोपी बिच बिच श्याम, दो दो गोपिकाओं के बीच में एक एक कन्हैया महाराज रचा रहे थे। इतने में कामदेव वहां पर आए। बिल्कुल ध्यान देना, कथा आप सबने सुनी है। महाराज की कथा में यहीं पर लोग धोखा खा जाते हैं। कथा के लिए सुनो तो कथा का अर्थ निकालना बहुत जरूरी है, नहीं तो मालूम अधूरा ज्ञान जहर से खराब होता है। कई कई लोग महाराज की कथा में बहके हैं। कई कई लोगों से कहो भैया ऐसे मत चला करो, अरे बोले उनने रास रचाओ, हम तना गलत कर दे मैं तो क्या करूं। अपन कहो भैया ऐसा मत किया करो, अरे बोले उनने 16,108 करे, हम तना ना के माए होगा तो का भला लगाओ। जबकि याद देना वो भगवान है, हम आदमी हैं। कन्हैया ने महाराज क्यों रचाया, उसका कारण क्या था मालूम? जब महाराज शुरू होने लगा तो कामदेवता आए। कामदेव कहने लगे मैं आ गया। कन्हैया बोले क्यों? बोले मैं काम जहां पर सुंदर स्त्री और पुरुष होते हैं मैं वहां पर जरूर जाता हूं। इसीलिए ब्रह्म वैवर्त पुराण में लिखा है कि जब जवान हो जाओ, युवा हो जाओ, तो सगे भाई और बहन ही क्यों ना हो, सगे भाई बहन को भी एकांत में ज्यादा समय नहीं बैठना चाहिए। जब युवा हो जाओ तो दूसरे की तो छोड़ ही दो। शास्त्र कहता है कि सगे भाई बहन को भी जब जवान हो जाओ, युवा हो जाओ तो एकांत में नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि जहां पर सुंदर स्त्री और पुरुष एकांत में ज्यादा रहेंगे कामदेव वहां आएगा, आएगा पक्का आएगा। इसीलिए इन दो लोगों को दो चीजों से बचना बताया गया। एक संत के इलाज है दासी और चोर के इलाज है खांसी। हाँ, चोर के इलाज है खांसी, जहर से खराब। अगर चोरी करके भाग रहा हो, खांसी आओ पकड़ोगा मर जाए, पकड़ा जाएगा। और संत के इलाज है दासी। साधु संत भगवान के सेवक तुम्हें बनना है, और तुमने अगर अगल बगल में दासियों को रखा तो तुम कितने ही बड़े क्यों ना बने रहो, एक ना एक दिन चूक जाओगे, जीवन की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। इसलिए भगवान के भक्त बनना है तो साधुओं को दासी से दूर रहो चाहिए, और चोर के इलाज है खांसी को इलाज करें रहो चाहिए। बोले सुनो, कामदेव कहने लगा मैं आता हूं। भगवान कहने लगे तो बैठ जाओ। तो कामदेव आए और आम की आसन लगाई, क्योंकि कामदेवता की आसन है आम। इसीलिए आम का बंधन 12 बरहमेश बनता है। आम को बंधन 12 यही से बना, न छेलिया को, अकबा के पत्तों को, कछु को भी बना देते, क्योंकि उस पर काम बैठता है। और बंधन 12 बरहमेश लगत कहाँ है? दरवाजे के बाहर। लगता कि नहीं लगता? चाहे यज्ञ भागवत कछु भी हो गए, सत्यनारायण की कथा होगी तो अपन अंदर कथा करेंगे, बाहर बंधन 12 लगेगा। क्यों लगता? क्योंकि अंदर हम कर रहे राम का काम, और बाहर कामदेव आ भी गए तो वो बैठ जाएंगे आम के बंधन 12 पर। इसीलिए आम का बंधन 12 लगता है। काम देवता की आसन है आम, इसीलिए वो बंधन 12 लगता है। आज ये कहने लगे जाओ अपनी आसन पर बैठो। कामदेव गए, आसन पर बैठ गए। दो दो गोपी बिच बिच श्याम, महाराज प्रारंभ हुआ। इतने में गोपिकाओं के मन में अभिमान आ गया, मैं इतनी प्यारी, भगवान मुझे देखो कितना मानते हैं, आधी रात में नृत्य कर रहे। भगवान समझ गए, वहां से नदारत हो गए। गोपिकाएं रोते रोते गई हैं। जयति तेदिकम जन्म न हृया श्रियतेन्द्रा शश्वदत्री। हे भगवान, आप अगर ब्रजमंडल से चले जाओगे तो जीवन नीरस हो जाएगा। आप जब ब्रजमंडल में थे तो ऐसा लगता था जैसे रस हो, और आप ब्रजमंडल से चले गए तो नीरस हो गया। जैसे मंदिर कितना ही सुंदर हो, उसमें देवता की मूर्ति स्थापित ना की जाए तो मंदिर किस काम का। शरीर कितना ही अच्छा हो, अगर शरीर में प्राण ना हो तो वो शरीर किस काम का। नदी कितनी ही सुंदर हो, लेकिन उसमें नीर ना हो तो वो नदी किस काम की। इसी प्रकार भगवान ब्रजमंडल भले ही इतना सुंदर है, और अगर आप यहाँ से चले गए तो ब्रजमंडल का तत्व चला जाएगा। भगवान आप मिल जाओ।
रोई, पश्चाताप के आंसू गिराए, कन्हैया बीच में प्रकट हुए। यहाँ पर कहा गया है कि उन्होंने सुंदर महारास रचाया और शंकर भोले बाबा जी यहाँ पर महारास में आए, भोले बाबा जी महाराज में आए। एक भक्त लिखता है कि एक दिना भोले भंडारी बन करके ब्रजनारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। एक दिना भोले भंडारी बन के सुंदर नारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। एक दिना भोले भंडारी बन करके ब्रजनारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन वृंदावन आ गए हैं। जय हो, ताली बजाते हुए। भोले भंडारी बन करके ब्रजनारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। एक दिना भोले भंडारी बन के ब्रजनारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। ओ मेरे भोले स्वामी कैसे ले जाऊं तुम्हें रास में, महारास में। ओ मेरे भोले स्वामी कैसे ले जाऊं तुम्हें रात में, तुम्हें रात में। ओ मेरे भोले स्वामी कैसे ले जाऊं तुम्हें रास में, महारास में। ओ मेरे भोले स्वामी कैसे ले जाऊं तुम्हें रात में, तुम्हें रात में। मोहन की सेवा कोई पुरुष न जावे उस रास में, महारास में। मोहन के सिवा कोई पुरुष न जावे उस रात में, उस रात में। हंसी करेगी ब्रज की नारी मानो बात हमारी वृंदावन आ गए हैं, एक दिना भोले भंडारी बन के ब्रज की नारी वृंदावन आ गई है, वृंदावन आ गए हैं। जय हो। भोले बाबा कहने लगे देवी जब कोई पुरुष नहीं जाता है तो एक काम करो हमारे लिए भी जो है गोपी बना दो, क्योंकि पार्वती जी कहने लगी सरकार वहां पर कोई पुरुष नहीं जाता, गोपियां ही जाती हैं रास में। तो शंकर जी कहते हैं पार्वती से ऐसा बना दो मुझको कोई ना जाने इस राज को, है राज को। ऐसा बना दो कोई न जाने इस राज को, इस राज को। गिरिजा वहाँ पर जाके बदलूंगा अपनी आवाज को, है आवाज को।
जा वहाँ पर जाके बदलूंगा अपनी आवाज को, आवाज को। बांध के जूड़ा पहन के साड़ी चाल चले मस्तानी वृंदावन आ गए हैं, आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। भोले भंडारी बन करके ब्रजनारी वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए हैं। जय हो। भोले बाबा सजकर समरकर गोपी का वेश रख करके चले गए। और जब महाराज में पहुंचे तो कन्हैया ने मुरली की तान बजाई, महाराज चल रहा था। कन्हैया ने देखा जितनी भी गोपिकाएं हैं सब सुर में हैं, लय में हैं और ताल में हैं। सभी महाराज में सुर लय और ताल से चल रहे हैं, लेकिन एक गोपी ऐसी है जो ना सुर में है, ना लय में है, ना ताल में। क्योंकि शंकर जी राग में नहीं अनुराग में रहने वाले हैं। कन्हैया समझ गए कि ये तो भोले बाबा हैं, सो मुरली की ऐसी तान छेड़ी कि शंकर जी भूल गए। देखा है मनमोहन ने समझ गए सब बात रे, है बात रे। देखा है मनमोहन ने समझ गए सब बात रे, सब बात रे। ऐसी बजाई बंसी, ऐसी बजाई बंसी सोते बोते भूले भोलानाथ रे, भोलानाथ रे। ऐसी बजाई बंसी सोते बोते भूले भोलानाथ रे, भोलानाथ रे। सिर से खिसक गई जब साड़ी मुस्काए बनवारी वृंदावन आ गए हैं, आ गए हैं, कितना भोले भंडारी बन के व्रत की नारी वृंदावन आ गए, वृंदावन आ गए। नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। हरे हरे भोले नमः शिवाय, ओ हरे हरे भोले नमः शिवाय। नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। हरे हरे भोले नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय। हरे हरे भोले नमः शिवाय, हरे हरे भोले नमः शिवाय। कितना भोले भंडारी बन के नारी वृंदावन आ गई, वृंदावन बिना भोले भंडारी मन की व्रत की नारी वृंदावन आ गई है, वृंदावन आ गए हैं, वृंदावन आ गए। बोलिए बाकी बिहारी लाल की जय हो। आज सुंदर महारास रचाया गया, महादेव जी आए, एक नाम पड़ गया गोपेश्वर महादेव। बोलिए गोपेश्वर